Welcome guys to Techionics. My name is Gaurav and today in this video we are going to build a budget gaming PC. So let's get started. क्या आप एक गेमिंग पीसी बनाना चाहते हैं लेकिन आपका बजट बहुत ही ज़्यादा कम है तो ये वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में हम एक बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करने वाले हैं जिसमें आप 720p पर बड़ी ही इजीली गेमिंग कर पाएंगे। और जो हमारी बिल्ड होने वाली है उसका बजट 30,000 भी नहीं, 20,000 भी नहीं, 15 भी नहीं, बल्कि सिर्फ 12,000 रुपये रहने वाला है। जी हाँ, आपने सही सुना। हम एक 12,000 में एक अच्छा सा गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे जिस पर आप 720p पर ऑलमोस्ट एवरी गेम बड़े ही अच्छे फ्रेम रेट पर प्ले कर पाएंगे। इस पीसी बिल्ड के लिए मैं यहाँ पर AMD का एथेनॉल 200GE प्रोसेसर का यूज़ करने वाला हूँ जो कि एक तरह का APU है। इसमें हमें 2 कोर और 4 थ्रेड्स मिल जाते हैं और साथ ही हमें इसमें इंटीग्रेटेड वेगा ग्राफिक्स भी मिल जाता है। और यहाँ पर वेगा ग्राफिक्स की टोटल हमें 3 यूनिट मिलती हैं। अगर आप इस प्रोसेसर के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं इसके ऊपर मैंने स्पेशल वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर रैम की बात की जाए तो मैं यहाँ पर अडेटा की DDR4 4GB मेमोरी स्टिक का यूज़ कर रहा हूँ जो कि 2400 मेगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर 8GB की स्टिक भी यूज़ करते हैं, लेकिन मैं बजट को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर सिर्फ 4GB की ही यूज़ कर रहा हूँ। अगर स्टोरेज की बात की जाए तो मैं यहाँ पर WD की 1 टेराबाइट ब्लू हार्ड ड्राइव का यूज़ कर रहा हूँ जो कि 7200 RPM पर वर्क करती है और आई थिंक ये सफिशेंट रहेगी आपकी सभी गेम्स को स्टोर करने के लिए। और फ्यूचर में हम यहाँ चाहें तो SD भी इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर मदरबोर्ड की बात की जाए तो यहाँ पर मैं एथेनॉल प्रोसेसर के लिए गीगाबाइट का A320MS2H1 मदरबोर्ड यूज़ करने वाला हूँ जो कि AM4 सॉकेट के साथ आता है। यानी कि अगर इन केस अगर आप फ्यूचर में अपना प्रोसेसर अपग्रेड करना चाहे तो आप Ryzen 3, Ryzen 5 और Ryzen 7 तक इसमें अपग्रेड कर सकते हैं। अगर आप इस बोर्ड के बारे में और भी डिटेल में जानना चाहते हैं और इसके और भी यूनिक फीचर के बारे में जानना चाहते हैं तो इसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है। आप इसका लिंक आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ज़रूर जब भी आप प्रोसेसर को इंस्टॉल करें तो एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि प्रोसेसर के ऊपर एक एरो दी होती है और सेम एरो यहाँ पर सॉकेट के ऊपर भी दी होती है। दोनों को मैच कर ही अब हमें अपना प्रोसेसर प्लेस करना होता है। यहाँ पर हमें प्रोसेसर के ऊपर कोई भी थर्मल पेस्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो हमें प्रोसेसर के साथ फ़ैन मिलता है उस पर पहले से ही थर्मल पेस्ट लगा होता है। हमें जस्ट इसको इंस्टॉल ही करना है। फाइनली पीसी हमारा बिल्ड हो चुका है तो चलिए अब करते हैं इस पीसी पर थोड़े से बेंचमार्किंग टेस्ट। ये रहे आपके सामने हमारे इस पीसी बिल्ड के गीक बेंच के स्कोर जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे तो नहीं है लेकिन इस प्राइस को ध्यान में रखते हुए काफ़ी ज़्यादा बेटर हैं। हमारे इस पीसी बिल्ड में हमने कॉस्ट कटिंग करने के लिए हमने जो हमारा पीसी का केस, पावर सप्लाई और हार्ड ड्राइव हमने पिछले वाले पीसी से ही यूज़ किया है जिसकी वजह से जो हमारी टोटल कॉस्टिंग है वो सिर्फ 10,000 रुपये आई है। अगर आप भी एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं और आपका बजट भी बहुत ज़्यादा कम है तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी।
और आखिर में एक छोटी सी टिप देना चाहता हूँ कि अगर आप पीसी बिल्ड करने वाले हैं तो उसमें आप सबसे पहले एसएसडी को प्रेफरेंस दें, ना कि हार्ड ड्राइव को। हार्ड ड्राइव को आप बाद में जब चाहें लगा सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर लगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और साथ ही अगर आपके कुछ क्वेश्चन हैं इस पीसी बिल्ड को लेकर तो हमें ज़रूर बताएं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।